जय गौ माता, वंदे मातरम। मित्रों, ज्योतिर्मय गौ मित्र संस्थान में आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे बच्चों के कफ के प्रभाव और बच्चों के जो स्वास्थ्य संबंधित रोग होते हैं, चाहे अस्थमा ले लीजिए, निमोनिया ले लीजिए, जो स्वास्थ्य संबंधित रोग होते हैं उनके बारे में और उनसे किस तरह से बचाया जा सकता है। आइए जानते हैं कि बच्चे कि कफ के प्रभाव को कुपित होने से किस तरह से रोका जा सकता है, जिससे बच्चा बार बार बीमार ना पड़े। बच्चा जन्म से लेकर 12 वर्ष तक कफ के प्रभाव में रहता है। जब भी कफ कुपित होता है तब बच्चे को खांसी, जुकाम और श्वास संबंधित अन्य दिक्कतें होती हैं। आइए जानते हैं क्या किया जाए और किस तरह से बच्चे का लालन पालन किया जाए और किन किन बातों का हमें ध्यान रखना है। सबसे पहले बच्चा जब जन्म लेता है, जन्म के समय बच्चे को आपको पंचगव्य का सेवन करवाना है। ताज़ा पंचगव्य का सेवन करवाना है 7 दिन तक। पंचगव्य क्या होता है? पंचगव्य देशी गाय के जो गव्य है, दूध, दही, घृत, गोमूत्र और गोमय रस, गोबर का रस, इनको मिला के जो श्रेष्ठ औषधि तैयार होती है उसे पंचगव्य कहते हैं। बच्चे को पिलाने के लिए इसमें शहद मिलाया जा सकता है। शहद घी से 1 भाग अधिक मात्रा में मिलाना है। मान लीजिए आपने घृत 10 ग्राम लिया है तो शहद 20 ग्राम मिलाना है। इसके बाद जो बच्चे को आप वैक्सीनेशन या टीकाकरण करवाते हो एलोपैथिक, वो आपको बिल्कुल नहीं करवाना है। अगर आप अपने बच्चे का एलोपैथिक टीकाकरण करवाते हैं तो बच्चे की जन्म से रोग प्रतिरोधक क्षमता कम रहेगी और उसका विकास अच्छे से नहीं होगा। ये प्रमाणित हो चुका है। इसकी पूर्ण जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। इसके लिए विशेष वीडियो बनाएंगे। इसकी जगह पे आपको बच्चे को स्वर्ण प्राशन करवाना है। ये स्वर्ण प्राशन क्या होता है? स्वर्ण प्राशन जो बच्चों के जो सबसे पहले पीडियाट्रिक डॉक्टर, जो बच्चे के आज जो आप बताते हैं कि ये पीडियाट्रिक डॉक्टर हैं, तो आयुर्वेद के अंदर बच्चों के जो सबसे पहले पीडियाट्रिक डॉक्टर हुए थे कश्यप ऋषि। कश्यप ऋषि ने बच्चों के विकास के लिए एक आयुर्वेदिक टीकाकरण बनाया था जिसे स्वर्ण प्राशन कहते हैं। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है और बच्चे के सर्वांगीण विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब आपको बच्चे की लालन पालन के अंदर किस तरह का ध्यान रखना है। अष्टांग हृदय में महर्षि वाग्भट जी ने जो बताया कि कफ के प्रभाव को किस तरह से कुपित होने से रोका जा सके, वो उपाय मैं आपको बताता हूँ एक एक करके। सबसे पहले उन्होंने बताया अभ्यंग। जन्म से लेकर 12 वर्ष तक विशेष है। जो बच्चे कफ के प्रभाव में रहते हैं उनके लिए अभ्यंग विशेष है। अभ्यंग का मतलब होता है मालिश, रगड़ाई। जो बच्चे को मालिश की जाती है उसके अभ्यंग कहते हैं। जो बहुत सारे ग्रामीण क्षेत्रों में पहले होता था और आज भी होता है, जो माताएं बहनें जो बच्चे की मालिश करती हैं, उसका एक वैज्ञानिक तथ्य है। ये है कि बच्चा कफ के प्रभाव में होता है और तेल की जो मालिश की जाती है वो बच्चे के कफ को कुपित नहीं होने देता, इसलिए मालिश की जाती थी। शहरों में तो आज केमिकल युक्त तेल का प्रयोग होता है और वो मालिश कफ को कुपित होने से रोकती नहीं, उसे अधिक कुपित करती है। अभ्यंग के लिए जो सर्वश्रेष्ठ तेल है वो तिल का तेल है। अगर घानी किया हुआ, कच्ची घानी बोलते हैं, अगर घानी किया हुआ तेल है तो वो सर्वश्रेष्ठ बताया है आयुर्वेद में। जो आप अलग अलग कंपनियों का तेल प्रयोग लेते हो अपने बच्चे के लिए, वो बहुत ही हानिकारक है, केमिकल युक्त है। सबसे अच्छा ऑयल तिल का तेल है, उसका प्रयोग कीजिए अपने बच्चे के मालिश के लिए, अभ्यंग के लिए। उसके बाद जो दूसरा जो बताया उपाय महर्षि ने, वो है
सौवीर अंजन, जिसे काजल कहते हैं, काजल निकालना। गाँवों में सबसे ज़्यादा बच्चों को काजल निकाला जाता है। ये एक नहीं, वो माताएं और बहनें नहीं जानते हुए भी एक बहुत ही बड़ा वैज्ञानिक कार्य कर रही है। जो कफ का प्रभाव रहता है शरीर के अंदर, सिर और आँखों के अंदर सबसे ज़्यादा रहता है। कफ का प्रभाव यहाँ से लेके ऊपर के सभी भागों में रहता है, लेकिन सिर के अंदर विशेष रहता है और उसके बाद आँखों के अंदर। तो कफ के प्रभाव को रोकने के लिए सबसे ज़्यादा सिर की मालिश की जानी चाहिए। और सिर के बाद जो सौवीर अंजन काजल के बारे में जो महर्षि ने बताया कि अगर काजल निकाला जाए तो कफ का प्रभाव कम होता है, कफ कुपित नहीं होता है। तो कितनी अद्भुत बात बताई महर्षि वाग्भट जी ने। तो इसलिए अपने बच्चों को काजल जरूर निकालें। लेकिन एक विशेष जानकारी, काजल घर का बनाया हुआ होना चाहिए। जो आप मार्केट का केमिकल युक्त काजल नहीं लेना है, जिससे आँखों में इन्फेक्शन भी हो सकता है, तो ये प्रयोग नहीं करना है। कुछ माताएं ये भी बताती हैं कि उनके बच्चों को आँखों का इन्फेक्शन हो जाता है या आँख लाल हो जाती है, तो उसमें माँ अपना स्वयं का दूध बच्चे के आँखों में डाल दें, बच्चे की आँखें बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको किसी भी तरह की केमिकल युक्त ड्रॉप या डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर माँ का दूध इतना उत्तम है कि बच्चे की आँखों में जब प्रयोग होगा तो आँखें बिल्कुल ठीक हो जाएगी। किसी भी तरह का अगर इन्फेक्शन हो रखा है तो आप प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद वाग्भट जी ने बताया है नींद। जितना बच्चा नींद में रहेगा, नींद अच्छे से लेगा, उतना कफ का प्रभाव कम रहेगा, कफ कुपित नहीं होगा। बच्चों के लिए वाग्भट जी ने बताया है कि 8 से 10 घंटा कम से कम सोना है। अगर बच्चा 4 साल तक का है तो 12 घंटा सोना चाहिए, और उससे ऊपर है तो 10, अगर 9 से 8 से 12 वर्ष तक का है तो 10 घंटा सोना ही चाहिए। लेकिन आजकल क्या होता है, बच्चे को जल्दी उठा दिया जाता है, अच्छे से नींद नहीं लेने दी जाती है। छोटे छोटे बच्चों को स्कूलों के अंदर ये काम करना है, वो प्रोजेक्ट करना है, इस तरह के कार्य के लिए अब अपने बच्चे की नींद खराब कर देते हैं और उसका कफ कुपित हो जाता है, जिससे अगर आप कुछ भी पढ़ाओ उसको या कुछ भी करवाओ, वो उसमें पूर्ण रूप से सफल नहीं हो सकता। इसलिए बच्चे की नींद ना खराब करें। बच्चा कफ के प्रभाव में है, स्वाभाविक है, उसको नींद आएगी ही आएगी। तो अपना बच्चा जो आप कार्य बता रहे हैं, अगर वो मन से नहीं करेगा तो उससे तो अच्छी बात है कि उसकी नींद पूरी होने के बाद वो कार्य अच्छे से कर पाएगा। इसके लिए नींद पूरी होने दें। चौथा उपाय है मित्रों, जो माताएं अपने बच्चे को दूध का सेवन नहीं करवाती है या नहीं करवा पाती है, वो बच्चे बहुत ही कमज़ोर रह जाते हैं, उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही कम होती है और कफ कुपित हो जाता है उनका, और बार बार बीमार रहते हैं और अन्य रोगों से ग्रसित हो जाते हैं। उसके लिए सबसे पहले बच्चे को 6 से 7 महीने तक दूध का सेवन करवाएं। गाँवों के अंदर तो आज भी 1 साल 1.5 साल तक सेवन करवाया जाता है, लेकिन आप कम से कम 6 से 7 महीने तक दूध का सेवन जरूर करवाएं। उसके बाद जो मार्केट के अंदर अलग अलग पाउडर के डिब्बे आ रहे हैं कि 3 महीने के बच्चे के लिए, 4 महीने के बच्चे के लिए, 5 महीने के बच्चे के लिए, जो पाउडर जो केमिकल के डिब्बे आ रहे हैं वो बिल्कुल ना पिलाएं। वो बच्चे को खोखला कर रहे हैं, उसका सेवन नहीं करवाना। अलग अलग फ्लेवर के आते हैं तो वो उनका व्यापार है, लेकिन आपको सावधान रहना है और उन डिब्बों का प्रयोग नहीं करना है। अगर आपका दूध नहीं बन रहा है तो आयुर्वेद के अंदर शतावरी नाम की औषधि बताई गई है, वो आप पंसारी की दुकान से ले लीजिए और उसका चूर्ण बना दीजिए और उसका 1-1 चम्मच सुबह शाम सेवन कीजिए और देसी गाय का दूध साथ में पीजिए। आपका दूध बनना शुरू हो जाएगा। और किसी कारण से नहीं बन पा रहा है तो आप देसी गाय का दूध, जितना दूध है उतना पानी मिला के गर्म करके ठंडा करके पिलाया जा सकता है। लेकिन जो पैकेट और डिब्बा बंद दूध है
उसका सेवन आपको कभी नहीं करवाना है। अगला उपाय, बच्चे को पैकिंग फूड, रिफाइंड फूड बिल्कुल नहीं खिलवाना है और बिल्कुल ना खिलाए। अगर आप खाओगे तो बच्चा देख के भी खाएगा और आप भी उनको खिलाओगे। तो इतनी गंदी वस्तुओं का सेवन ना करें, जहर का सेवन ना करें। जो कोल्ड ड्रिंक है और जो आज बच्चों के लिए पीने के लिए जो पैकिंग पेय बनते हैं वो पेय है, इससे बच्चे की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होती है, उनमें खून की कमी होती है और ये कफ को कुपित करता है। तो इनका सेवन नहीं करवाएं। बच्चे को चूने का सेवन करवाया जा सकता है और बच्चे को चूने का सेवन करवाने से बच्चे में कभी कैल्शियम की कमी नहीं रहेगी। चूने का सेवन किस तरह से करवाएं? हमारे संस्थान द्वारा चूने की सिरप भी बनाई जाती हैं, वो आसानी से ली जा सकती है। और उसके अलावा जो चूने की ट्यूब आती है 1-2 रुपए में, उसमें से एक गेहूं के दाने के समान, उतना गेहूं के दाने के समान उतना चूना आप ले लीजिए और 1 गिलास पानी में घोल दीजिए और उस पानी को पी लीजिए। बच्चे को भी पिला दीजिए। दही में डाल के दे सकते हैं, सब्जी में डाल के दे सकते हैं। इसका सेवन करने से बच्चे की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ेगी, कैल्शियम की कभी कमी नहीं होगी और उनका जो मस्तिष्क है उसका अच्छे से विकास हो पाएगा। बच्चे को कभी भी चीनी या मीठा, जो शक्कर बोलते हैं, चीनी बोलते हैं, उसका सेवन कभी नहीं कराना है। चीनी के प्रयोग से बच्चे की सबसे ज़्यादा हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं। आज देखे जा रहे हैं जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो 4 से 5 साल की एज के अंदर है उनमें सबसे ज़्यादा फ्रैक्चर हो रहे हैं। खेलने की उम्र में उनको सबसे ज़्यादा फ्रैक्चर हो रहे हैं। उसका कारण ये है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता भी कम हो गई और जो मीठा सेवन कर रहे हो आप, चीनी, इसमें 70 केमिकल से प्रोसेस होती है जो बच्चे की हड्डियाँ खोखली कर रही है। अगर आपने अपने बच्चों को चीनी का सेवन नहीं करवाया है बचपन में, तो आपका बच्चा 100 साल का हो जाएगा फिर भी उसे हड्डियों संबंधित किसी भी प्रकार का रोग नहीं होगा। तो अपने बच्चों के लिए उनको चीनी का सेवन ना करवाएं। वाघबरजी ने चीनी की जगह गुड़ के सेवन का कहा है। गुड़ के अंदर सबसे ज़्यादा फास्फोरस होता है। गुड़ कफ नाशक है और कफ को बैलेंस में रखता है, इसलिए सर्वाधिक गुड़ का प्रयोग करें। और हमारे यहाँ खांड भी होता है गुड़ के जैसा ही पाउडर फॉर्म में, उसका भी प्रयोग आप कर सकते हैं। बच्चे को सोते समय देशी गाय का घृत नाक के अंदर 2-2 बूंद जरूर डालें, नाभि के अंदर भी डालें, जिससे कफ कुपित नहीं रहेगा। इसके अलावा जो पंचगव्य के अंदर जो औषधियाँ हैं वो है बालपाल अमृत करके औषधि है। इस औषधि का सेवन आप बच्चे को जन्म से लेके 12 वर्ष तक किया जाता है। इस औषधि के अंदर वो सारे गुण हैं जो बच्चे को 12 वर्ष तक जो भी बीमारियां होती हैं, जैसे छोटे बच्चे से लेके समझते हैं दस्त लगना, दांत आते समय, बुखार, खांसी, जुखाम, ये एक इम्यूनिटी बूस्टर है। जो बालपाल अमृत है ये रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छा करता है और बच्चे की सर्वांगीण विकास के लिए बहुत ही मददगार है। इसके अलावा आप जो देशी गाय के गव्य है उनका सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करवाएं। और बच्चों के लिए आयुर्वेद के अंदर मक्खन और मिश्री सबसे उत्तम बताए गए हैं। मक्खन वो नहीं जो आपके घर में आप बनाते हो बिलौना करके। आजकल बहुत सारी बहनें घर के अंदर दूध से ही फैट निकाल के बिलौना कर देती है या घी निकाल देती है, उसे हम मक्खन नहीं कहेंगे। देशी गाय के दूध का दही जमा के जो प्रभात वेला में बिलौना किया जाता है, उस बिलौने से जो मक्खन निकलता है वैदिक विधि से, उस मक्खन का इतना प्रभाव है, अगर आपका बच्चा सेवन करेगा तो कृष्ण बनेगा।
जैसे भगवान श्री कृष्ण ने अपने बचपन में मक्खन और मिश्री का प्रयोग किया, तो जो परमात्मा है, अत्यंत बलशाली है, उन्होंने अपने बचपन में जो खाया वो अगर आप अपने बच्चों को दोगे तो आपके बच्चे भी कृष्ण बनेंगे। अद्भुत ताकत उनको प्रदान होगी। आज के लिए इतना ही मित्रों। जय गौ माता, वंदे मातरम। अगर आपका किसी भी तरह का प्रश्न हो तो आप जरूर करें।